तो हेलो गाइस, दिस इज इंडोटेक और आज के वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं कॉस्मिक बाइट का CBGK 06 गैलेक्टिक वायर्ड कीबोर्ड, जो कि एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। और मेरे को पता है इस चैनल पे बहुत सारे मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स हो गए हैं, बट इसके बाद अब हम मैकेनिकल कीबोर्ड भी लाना चालू करेंगे। तो अगर तुम्हें मेम्ब्रेन कीबोर्ड में इंटरेस्ट है या तुम्हें किसी में इंटरेस्ट नहीं है, तुम्हें कोई सा भी कीबोर्ड चलेगा तो तुम ये ले सकते हो। बाकी मेम्ब्रेन में इससे भी और ऑप्शन भी हैं, तो उनके वीडियोज़ के लिंक्स मैं एंड में डाल दूंगा, तो एंड स्क्रीन आउटरो हमारा ज़रूर चेकआउट करना। और एक वीडियो का लिंक ऊपर भी डाल दूंगा, अभी आ रहा होगा आई बटन में तुमको। और वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इसे अनबॉक्स करते हैं और इसके डब्बे में आता है एक कीबोर्ड, एक यूज़र मैनुअल और एक रिस्ट रेस्ट आता है। तो ये है मैनुअल, देख लो, साइड में रख देते हैं फिलहाल के लिए। और ये है रिस्ट रेस्ट, अपना फुल प्लास्टिक बिल्ड है। तो ये इसका रिस्ट रेस्ट है, इसको रखते हैं साइड में। और ये है अपना कीबोर्ड, इसका वायर पूरा ब्रेडेड है और 1.6 मीटर की इसकी लेंथ है। और कीबोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं, डब्बे को साइड में रखते हैं। और देखने में कीबोर्ड बहुत ही अच्छा दिख रहा है, एकदम क्लीन। और ये पूरी एल्यूमिनियम की प्लेट है, उसके ऊपर प्लास्टिक के बटन्स हैं और प्लास्टिक का ही नीचे बिल्ड है। और इसका वायर खोल लेते हैं पहले। और कॉस्मिक बाइट क्लेम करता है इसके 10 मिलियन की स्ट्रोक्स हैं और 19 की एंटी घोस्टिंग 4 लेवल की ब्राइटनेस के साथ आती है। और नो RGB बैकलिट इफेक्ट है इसमें। और इस कीबोर्ड में एक और खासियत है, इसमें एक माइक भी आता है, जो कि रिकॉर्डिंग के लिए नहीं है, किसी और पर्पस के लिए है। वो अभी हम तुमको दिखाएंगे थोड़ी देर में। और इसको पावर ऑन करते हैं। ये इसकी RGB, ये डिफॉल्ट है। और FN प्लस 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 इफेक्ट है इसके लिए, 9 नंबर तक तुम क्लिक कर सकते हो। ये है कीबोर्ड का साउंड। और अभी एक एक करके मैं आपको सारे RGB इफेक्ट दिखाता हूँ। तो मैं इसकी बात कर रहा था, इससे आप जो भी बोलोगे ये तब लाइट होगा। इट वर्क्स ऑन वॉइस। और इसमें आप रिस्ट्रेस्ट लगा के दिखते हैं। रिस्ट्रेस्ट पूरा प्लास्टिक का है, तो ध्यान से लगाना। और एक बार लगाओ तो निकालना नहीं, मैं ये रेकमेंड करूँगा, वरना टूट सकता है। एकदम ध्यान से निकालना पड़ेगा। और मैं रेकमेंड करूँगा, अगर तुम्हें नहीं लगाना है तो मत ही लगाओ, और लगाना है तो एक बार लगा दो, क्योंकि लगाने के बाद कोई प्रॉब्लम नहीं है। और लगाने के बाद ये भी बहुत स्टडी फील होता है, तो उसकी कोई टेंशन नहीं है कि लगाने के बाद टूट जाएगा। मैं लगा के दिखाता हूँ। थोड़ा प्रेशर लग रहा है एक साइड से, और आई थिंक लग गया। तो अब एकदम स्टडी बिल्ड है और निकल नहीं रहा है बिल्कुल भी, अच्छे से लग गया। अच्छे एक रिस्ट टेस्ट की तरह काम कर सकता है। बाकी इतना ही था इसी वीडियो में। और भी हमारे वीडियोस चेकआउट कर लेना। थैंक यू फॉर वॉचिंग और बाय बाय।